سلمان رحیم السلام علیکم ناظرین پروگرام سب مہران میں آؤں ہوں تاہن جی میزبان تیری موان ناظرین یقین جتھے بھی ہوں خوش ہوں آباد ہوں تاہن جو ساتھ بھی ہوں فون کال کے ذریعے نمبر اناؤنس کردم جو سکرین تے بھی ہوں 0222102855 ڈائل کر سائیں پروگرام میں ضرور شامل تھیندا این پروگرام سے تعاون کیا سرحان چاہے جے کہ ورثن کے جوڑے تھی جے کو تاں لے کھنی آئی ہے 1,00,000 روپے روزانہ کیش انعامات تے کھٹے سکو تا جلدی کندا ویجو کہ دکان تا سرحان چاہے وٹھدا 1,00,000 روپے جا حقدار تھیندا این جیں تے ناظرین ایک خوبصورت جی کل ہی مو گال پہ کئی تے حیدرآباد میں اتری تھد کونے تے شاید اللہ سہی وہ مجھے گال بدھی ہے حیدرآباد میں بارش تھی وئی تو بارش کو پو ہیں کافی کول کول ایڈو نواب شاہ کراچی کافی جگہ تے تھی لیکن کافی حد تائیں منا حیدرآباد میں ہانے تھد تھی چکی ہے کافی موسم کے اساں انجوائے تھا کیوں ہیئر بھی جو ایڈو کلاؤڈی ویدر ہے ککر بار ہیں بادل انجوائے کرن گرجے لیکن سو ان سان اکڑو یہ بھی تھے تو افیکٹ سڈنلی اچانک طبیعت تھی خراب تھی جی اسے پروگرام میں جیسے ب گیسٹ اچھنا ہاں تو لیکن ان میں ایکڑے گیسٹ کی طبیعت اچانک سے خراب تھی چکی تو یہ اڑا موسم چینجنگس والا اثر جی انسان کی افیکٹ ضرور پوندن تو ان کے کرے اچھا فورنلی ایکڑی آؤں گال کندم تو ایک دم سے اگر کوئی بخار یا فلو یا جسم میں سستی ہی سیزن ہی اڑو تو ایک دم سے کوئی میڈیسن ٹریٹمنٹ فوری طور سے نہ وٹھو تھوڑا کچھ گھر کی ریمیڈیز جی ریمیڈیز ہوں وہ یوز کیو کو کاؤ پیو کو ماکھی کھاؤ یہ سیزن ان کی ماکھی میں کارا مرچ وجی کرے یا ادرک کاری چائے پی کرے کچھ اڑی شیوں پہ ہربل جی گھر جا ٹوٹکا وہ یوز کیو اگر ان کو بھی جی تاج طبیعت اجا سیٹ نتی تھے تو تا میڈیسنس تے ونو میڈیسنس تے ایک دم سے ریڈ کرنا ہوں تو ان سے چھ تین اصل بلڈ جو بالکل چڈرو تھی ویسے ہے کافی بیا بھی نقصانات ڈسکس کی پرابلمس مادے میں انفیکٹ ہوں ان کے کرے جو پہنوں جو گھر کی جی دوائیں جو گھر جا جے ٹوٹکا پر ان یوز کرو خاص طور پر بار کے لئے بار لائے تم پہ جی بھڑیوں تھد میں جے اڈ بار وی صبح صبح وی مجھے خوبصورت منظر نظر پہ ہوجائے سب بار جے بالکل ویل ڈریس ویل یونیفارم میں ہوا ان کے یونیفارم سے کنسرٹ جی ان سویٹر اسکارف وغیرہ ہو اڑا خوبصورت طریقے سے ان کے ہوا وی خاص طور والدین جو پانچ بار چاہ ہوں پیشنس ہوں ٹائم ٹو ٹائم ان کے پہنچائیں جی جلدی ہوں ان جلدی میں جے بائکس سے نکرن تھا کافی سٹھو پیسفل منظر ان خوشی تھی تو ڈسو اصانی تعلیم جو ایجوکیشن جو پیرنٹس کی خبر ہے کتنی ضروری ہے اصل جے بار وہ وٹن گرجے اتنے ہی ڈسو اصل باراڑی میں جی اسکولس بند ہوں تو اصانے اتنے بھی دکھ تھو تو ہتوں شہر جا بار جی پیرنٹس جو ذمہ داری سمجھی کرے بار کے جو ٹائم سے اسکولس پہنچائن تھا اتنے اصل جی اسکولس ہیں وہ بند لگا پیا تو کافی ساری کچھ چلو سٹھو کتنے برو پر ہے عمل لیکن یہ زندگی جو حصہ ہے لیکن اصل انسان کے پہنچی جی ہمت کرن گرجے کچھ نہ کچھ کنٹریبیوٹ میں کرن گرجے اج جی پروگرام میں اصل جی مہمان موجود ہیں وہ ماشاء اللہ کمپیوٹر سائنس جا جی اسٹوڈنٹ بھی رہی چکا پاس آؤٹ کر چکا ہیئر تو انہوں نے کم جی تو ایجوکیشن کے لحاظ سے وہ خاص طور پر بان بھی جن ٹیچر ایتری ننڈی عمر میں جو تعلیم پان پہ رائے کر وی بین جو ان سوچا تو ہاں وہ کلاسز بھی دینا ٹیوشنس بھی دینا بار اچھو تو ناظرین تاج نوجوان سے تعارف کرائیں نعمان شیخ صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام کیسے ہو نعمان الحمد للہ اللہ کا شکر ہے کیسے لگ رہا ہے آج کی صبح اور ہمارے پروگرام میں آ کے اور میرپور سے یہاں تک آئے اپنا خوبصورت منظر دیکھتے آئے وہ صبح کا بالکل صبح تو موسم کافی اچھا تھا بارش ہو رہی تھی تو صبح اٹھے نماز وغیرہ پڑھی اس کے بعد پڑھا دعائیں وغیرہ پڑھی قرآن شریف اس کے بعد یہاں کی تیاری تھی ماشاء تو یہاں سے وین میں اس کے بعد اب آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ماشاء اللہ کیسا لگا یہ پورا یہ تو یہاں سے میرپور خاص یہاں تو کتنی گرینری بھی ہوتی ہے اور یہ نیچر کو دیکھ کے کیسا لگا سب بہت اچھا لگا اتنی ساری فیلنگس ہوتی ہیں ایک انسان کنیکٹ ہو جاتا ہے اللہ سے یہ ساری بالکل ایسا ہی ہے زبردست اچھا آپ ماشاء اللہ کیا سوچ رہے تھے جب آپ کو پتا چلا کہ صبح میرا پروگرام میں جانا ہے مارننگ شو میں فرسٹ تو ایکسائٹمنٹ بہت تھی فرسٹ ایکسپیرینس تھا کیا ہوگا کیا ہونے والا ہے اچھا تو یہاں پر ماشاء اللہ ہے تو ساری ایکسائٹمنٹ تھی اب یہاں بیٹھے کوئی نروس نو نہ زبردست یہ کانفیڈنس ہونا چاہیے آج کل کے یوتھ میں ہونا چاہیے کہ کوئی بھی چیز ہو اچھا آپ ایک ٹیچر بھی ریپرزینٹ کرو کمپیوٹر سائنس کے آپ اسٹوڈنٹ بھی ہو کمپیوٹر سائنس کا اسٹوڈنٹ جیسے اچھا میں بھی اتفاق سے کمپیوٹر سائنس کی اسٹوڈنٹ رہ چکی ہوں تو یہ لاجیکلی ایک عبت ہوتا ہے لیکن اس کے بعد بھی آپ یہ بچوں کو پڑھانے کا جو آپ نے سسٹم شروع کیا ہے یہ کیوں کیا سوچ کے یہ اس وجہ سے کہ جو کمپیوٹر سائنس ایک ایسی فیلڈ ہے جب تک ہم پڑھتے رہیں گے ہم نہیں سیکھ سکتے صحیح کنٹینیو لیکن ٹیچنگ ایسا ہے جتنا ہم پڑھائیں گے اتنا زیادہ اسٹوڈنٹ سے زیادہ ہم خود سیکھتے ہیں اس کے یہ بات صحیح کہی
तो जितना मैंने पढ़ा था उससे कहीं ज्यादा मैंने टीचिंग फील्ड के अंदर आके सीखा है अपनी। ये अच्छी बात है, बिल्कुल। वो क्या होता है, रिपीट होता है, और फिर ये बिल्कुल होता है कि भाई बच्चों को समझाना भी है, कहीं मुझे ठीक से समझ आएगा तो मैं ही बच्चों को पढ़ाऊंगा। अच्छा, बिल्कुल। मोस्टली आपकी सुबह का आगाज़ कैसे होता है? सही। मोस्टली सुबह का आगाज इस तरह से होता है, फजर की नमाज से, उसके बाद कुरान शरीफ की कुछ तिलावत के बाद फिर रेडी माशाल्लाह। होने लग जाते हैं अपनी यूनिवर्सिटी के लिए। फिर रेडी होकर यूनिवर्सिटी जाते हैं, वहाँ पे क्लासेस वगैरह अटेंड करके फिर शाम को ही घर आना होता है। फिर वहाँ से कुछ टाइम निकाल के कुछ स्टूडेंट्स आते हैं, उनको ट्यूशन देते हैं कंप्यूटर प्रोग्रामिंग की। इसी तरीके से फिर यूनिवर्सिटी के असाइनमेंट्स वगैरह, दिन का अख्तिताम होता है। चलो, मतलब सारा दिन आपकी पढ़ने और पढ़ाई में से, तो बिल्कुल। अपने लिए कब टाइम निकालते हैं? वीकेंड पे क्या करते हैं? वीकेंड पे मोस्टली गेम्स वगैरह खेलते हैं, दोस्तों के पास चले जाते अच्छा, हैं। गेम्स, ये कौन सी गेम्स है? कंप्यूटर गेम्स, कंप्यूटर को, फिजिकल कोई गेम्स नहीं? फिजिकल गेम्स बहुत कम खेली जाती है, क्योंकि जिस तरीके से आपको पता है डिजिटल दौर है आजकल, किसी के पास टाइम नहीं होता बाहर निकलने का। सही, इस वजह से मोस्टली टाइम बनाना पड़ता, निकालना पड़ता टाइम है। निकालना पड़ता है। बिल्कुल। लेकिन ये है कि मोस्टली फ्रेंड्स से अगर गेम खेलना कहते हैं, वो यही कहते हैं एक काम करो पबजी पे आ जाओ, वहाँ खेल लेते हैं। ये भी बहुत ज़्यादा ट्रेंड है अच्छा, आजकल। मतलब कोई है नहीं खेलने वाला, आप जी ये कहना हाँ, चाहते हो दूसरे मुझे, किसके किसके साथ मैं खेलूं? साथ खेलें। सही सही। पहले देखिए कितना अच्छा वक्त था, तो आप बच्चे बाहर जाके शाम के टाइम पे पेरेंट्स के जाके बिल्कुल बैठ जाते थे, खेलना शुरू हो जाते फिजिकल के अंदर। अच्छा, कितने अच्छे दोस्त हैं आपके, मोस्टली 3 से 4 बहुत अच्छे बेस्ट फ्रेंड हैं मेरे, कितने वो जिसे बडीज कहते हैं? बिल्कुल। वो 3 से 4 ही हैं। वीकेंड पे ज़्यादा उन्हीं के साथ होते हैं, कभी डिनर पे चले जाते हैं उनके साथ। अच्छा, तब भी ये मोबाइल हाथ में होता है? नहीं, जब डिनर पे जाते हैं, जब मोबाइल हाथ में नहीं होता, जब इंजॉयमेंट होता है, सबके मोबाइल पॉकेट्स में होते हैं। वाह वाह, जबरदस्त। घूमने का कितना शौक है बहुत ज़्यादा। माशाल्लाह। अच्छा, ये आपने ये फील्ड क्यों चूज़ की, कंप्यूटर साइंस? कंप्यूटर साइंस फील्ड मैंने इस वजह से चूज़ की क्योंकि बचपन से शौक था, क्योंकि कंप्यूटर साइंस फील्ड में आने से भी पहले तकरीबन 3-4 साल पहले से मैं कंप्यूटर यूज़ कर रहा था। मुझे याद पड़ता है मैं 5th क्लास में था जब से कंप्यूटर चला रहा हूँ, तो इस फील्ड के अंदर इंटरेस्ट बढ़ता गया बढ़ता गया, और आज माशाल्लाह कंप्यूटर साइंस फील्ड से पास आउट हो गए इस पूरे माशाल्लाह। इंटरेस्ट में। फाइनल प्रोजेक्ट क्या था आपका? मेरा फाइनल प्रोजेक्ट था ऑटोमेटिक टूल कलेक्शन सिस्टम, जो ऑटोमेटिक टूल, टूल सही। प्लाजाज वगैरह हमारे होते हैं, यहाँ पे काफ़ी वेट करना पड़ता है, सिस्टम बिजी होता है, कभी कभार एम्प्लॉय छुट्टी पे होता है, तो इसको ऑटोमेटेड किया जाए कि जैसे ही व्हीकल टूल को पास करे उसका टैक्स ऑटोमेटिक कट जाए। चले, इसी पे मजीद मैं बात करती हूँ, एक कॉल है, कॉल लेते हैं। ओके। हेलो, अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। जी। केर किथां का पंहिंजो तारुफ कराईंदा भाउ? अॼु आउं मीरपुर खां सां ॻाल्हायां पियो। अमां के भले कर, सुबह मेरा प्रोग्राम में पंहिंजो नालो ॿुधाईंदा? मुंहिंजो नालो दानिश। अमां के बिकर जी। दानिश, कीअं आहियो, कीअं पियो गुज़रे सुबुह, अॼु जी मौसम? अॼु जो मौसम भली आहे, ऐं सुबुह सुबुह जेका ही बारिश थी आहे हिते, उन सां मौसम वधीक सुठी थी वई आहे। माशाल्लाह, केतिरो माना एंजॉय भरपूर तरीक़े सां कयो सुबुह जो? सही, इंजॉय बसि थिए पियो अॼु ईअं ई, बसि ॾिठो सही त टीवी तव्हांजो चैनल रोज़ ॾिसंदा आहियूं, अॼु बि ॾिठोसीं मीरपुर ख़ासि खां हिकिड़ो शख़्स तव्हां वटि वेठो आहे, असांजो भाउ आहे, असांजो टीचर आहे, माशाल्लाह माशाल्लाह। त असां चयो तव्हांखे टाइम फोन टीचर आ, करे कीअं पियो ॿुधायूं लॻे? था हिन जी शख़्सियत खे। मोराई साहब खे शुक्रिया अदा कयूं त उन्हनि हिननि खे घुरायो हितां मीरपुर ख़ासि खे प्रमोट कयूं। कुझु ॾींहं पहिरीं मोराई साहब बि आया हुआ हिते सिंध में, हिते मीरपुर में कल्चर डे हिकिड़ो वधीक हिकिड़ो कल्चर डे सुठो मनायो विया। सही, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आया हा ऐं सुठे तरीक़े। हितां ख़बर पए थी त ही मतलब के मोराई साहब ऐं सभु असांजे सिंध जा माण्हू आहिनि, सिंध खे प्रमोट था कनि, सिंध सां मोहबत था कनि। ॿियो महिमान लाइ छा चवणु चाहींदो? महिमान लाइ बसि इहे ई चवणु चाहूं था त महिमान असांजो आया हुआ मीरपुर मां, त असां महिरान टीवी जो शुक्रिया अदा था कयूं त इन्हनि हितां मीरपुर मां यूथ खे घुराइनि था, यूथ खे प्रमोट था कनि। सही। अच्छा, तव्हांजी पंहिंजी फील्ड कहिड़ी आहे, कंप्यूटर में आहियो तव्हां बि? जी हाँ, आऊं कंप्यूटर में ही आया। माशाल्लाह, अच्छा, जबरदस्त। आप पास आउट न कयो आहे अञा? न न अञा मुंहिंजा 2 साल पिया आहिनि, सीनियर आहे नमान साहब मूंसां। सही सही, ज़बरदस्त माशाल्लाह। चलो, काफ़ी कुझु सिखण खां पोइ फाइनल प्रोजेक्ट जी बि तव्हां तयारी कजो, जेको ख़ासि तौर ते घणो जी, टेंशन बिल्कुल हूंदो बिल्कुल इंशाअल्लाह। आहे। थैंक यू सो मच, तव्हां असांजे प्रोग्राम में शामिल थियो, मूंखे ॾाढी ख़ुशी थी, उमेदु आहे त ईअं शामिल थींदो रहंदो। बाक़ी महिरान टीवी हमेशह नए टैलेंट खे ॿाहिरि उजागर कयो आहे, जेके उहे नौजवान, जेके उहे स्टूडेंट, जेके पंहिंजे लाइ, पंहिंजे मुल्क लाइ, अहिड़े ॿारनि लाइ, पंहिंजे सूबे जे लाइ कुझु न कुझु कंट्रीब्यूट कंदा आहिनि, त असां उन्हनि खे प्रमोट कंदा आहियूं, उन्हनि खे घुराए उन्हनि जे बारे में इंटरव्यू वठंदा आहियूं, जेके तव्हांखे बि आसानी थिए। त ॾिसो, हीअ हिकिड़ो नौजवान जेको आहे पंहिंजी स्टडी सां गॾोगॾु गर, केतिरा एक्टिविटीज़ ऐं सोशल कम बि गॾु करे थो। अच्छा, कैसा लगा ये पहले ये बताएं, कॉल सुन के? बहुत अच्छा, मेरे स्टूडेंट थे ये। आपके स्टूडेंट याद हैं कौन से थे? जी हाँ, याद है, मुझे सारे स्टूडेंट अपने याद रहते हैं। जबरदस्त, सारे स्टूडेंट। जी हाँ, बहुत मुश्किल होता है टीचर को स्टूडेंट बाय नेम याद रहते हैं मुझे सारे। कितने टोटल स्टूडेंट हैं? काफी सारे हैं, 50+ हैं मेरे स्टूडेंट।
सबके नाम भी याद है, जी हाँ, सबके नाम भी याद है, बाय फेस भी याद है। माशाल्लाह, मजा बहुत। फिर तो आप बहुत अच्छे टीचर हैं। अच्छा, जिन्होंने कॉल की, ये कैसे पढ़ाई में कैसे? ये मेरे पास आए थे प्रोग्रामिंग पढ़ने, जब इनका यूनिवर्सिटी का फर्स्ट ईयर था तो इनको काफ़ी प्रॉब्लम आ रही थी प्रोग्रामिंग समझने में, लॉजिक्स वगैरह क्रिएट नहीं हो रही थी, तो ये मेरे पास आए थे सी प्लस प्लस पढ़ने। तो इनको मैंने 2 मंथ सी प्लस प्लस की ट्रेनिंग दी, माशाल्लाह इतने अच्छे हो गए, अब मेरे पास वेब डिज़ाइनिंग एंड डेवलपमेंट पढ़ने आते हैं। जबरदस्त जबरदस्त, पहला वर्ड इन्होंने हेलो ही किया होगा। बिल्कुल, स्टार्टिंग सब वहीं से ही करते स्टार्टिंग वहीं से हैं, होती है, हेलो वर्ल्ड से। हेलो वर्ड से। सही। अच्छा, ये फील्ड किस तरह, आप इस फील्ड को कैसे देखते हो? आपके लिए क्या आगे जाके कितना स्कोप है इसको? इस फील्ड का आगे है कि अगर देखा जाए तो आने वाला जो दौर आ रहा है वो टेक्नोलॉजी का ही है सारा। बिल्कुल अगर कहीं भी डिपार्टमेंट में कोई भी जॉब आती है वहाँ पे मेंशन हुआ होता है एटलीस्ट 6 मंथ ऑफ कंप्यूटर एजुकेशन लाजमी, इस वजह से। सही। इसके अलावा इसके आगे बहुत सारी सब फील्ड्स बन जाती हैं, इसमें रोबोटिक्स आ जाता है, इसके अंदर मशीन लर्निंग्स आ जाती हैं, तो काफ़ी बड़ी फील्ड अब ये बनती जा रही है सही। और हर शोबे के अंदर इसकी रिक्वायरमेंट पैदा होती जा रही है। आहिस्ता आहिस्ता वाकई डेवलपमेंट। अच्छा, आप अपने टूल के हवाले से कोई प्रोजेक्ट हाँ बता जी, रहे थे, ऑटोमेटिक। हाँ, उसका प्रोसेस ये होता है जैसे ही का व्हीकल जो है टूल क्रॉस करेगी उसका टूल ऑटोमेटिक डिटेक्ट होगा, उसके पास एक मैसेज आ जाएगा कि आपने इस टाइम पे टूल प्लाजा क्रॉस किया है, आपका अवेलेबल बैलेंस इतना है। अच्छा, ये तो फिर अकाउंट्सबिलिटीज का ऐसा कुछ जी सिस्टम हो हाँ जाएगा। सही सही, जबरदस्त। चलें, ये भी एक नई चीज़ है, एक आपने दिए है, यकीनन जो है आगे जाके टीचर्स और हमारे ये प्रमोट करेंगे इसे बहुत अच्छी चीज़ इंशाल्लाह। है। पर एक हम लेंगे ब्रेक, ब्रेक के बाद कंटिन्यू करेंगे। नाजरीन, हीर वक्त असदुद्दीन में शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक जो इन्हीं प्रोग्राम 57 के असुरहाण चाहे जो तुम लाइ 1 लख रुपये कैश रोजाना वी है इन करे तुम वेझो की दुकान असुरहाण चाहे वा 1 लख रुपये जगतार कारी नमन जो असा गट रहो। वेलकम बैक नाज़रीन, नाज़रीन प्रोग्राम 57 के सुभान चाहे जिके नंबर सन के जोड़े थी जिजे हर पैक में कैश इनामात मौजूद हैं जो तुम खड़ी है 1 लख रुपये कैश रोजाना खटी सको तो वेझो के दुकान तो सुभान चाहे वा 1 लख रुपये जो अकदार असरी कॉल मौजूद है कॉल वरता से। हेलो, सलामकुम। वालेकुम सलाम जी, केर किथा का पहले तारुफ कराई दा भा? मैं मीर मोहम्मद रेन तो गाले थाने बुला खान का 100 किलोमीटर आगे कोतरा चो वहां के बलिकार सुबह बरार प्रोग्राम में की मौसम तहां ने किया मौसम माशाल्लाह फर्स्ट क्लास लगो पियो है बारिश जो मौसम फर्स्ट क्लास है माना वणगड़ा हवाऊं वट वटा सब जबरदस्त है ना वाह वाह माना थद माना बाकी तो थद अच्छी भी है हां बस असा जो पार इलाको माना माशाल्लाह घूमण फिरण में एडो रौनक लगो पियो है बाहर ही है माशाल्लाह वाह वाह माशाल्लाह पोई थद के कवर करण ला केड़ा खादा इस्तेमाल कंदा छा खाइंदा पिंदा गरम शे केड़ी जो असा जो बहराड़ी सिस्टम है माना पंजो साग पालक शुक्र है माना पंजो सब्जी असा जो हर पो वालो हिसाब किताब है पंजो जमींदारी सब वाह वाह जबरदस्त जबरदस्त। भी आप कुछ चमा चाहिए ना प्रोग्राम के पे लगे हां प्रोग्राम माशाल्लाह सही है इन मौसम में जो लगे वाह भी कुछ चमा चाहिए ना प्रोग्राम के हवाले से हमें कुछ हां प्रोग्राम तो बिल्कुल सुठो है जबरदस्त है ठीक है बड़ी बड़ी मेहरबानी ता जी ता सा प्रोग्राम में शामिल थे मुझे खुशी थी उम्मीद है ये शामिल थींदा रहो थैंक यू सो मच। बाकी दिसो जड़े सीजन के हिसाब से सके खाण गुजन जी खास तो सीजन के हिसाब से जे के अन फ्रूट्स फ्रूट के हिसाब से अजकल सियारे के फ्रूट्स उनका ड्राई फ्रूट्स ये सब खाने खास तौर पर जी चो तो मैं घर जहाँ खादा होजन घर में ठहल हुए ये सूप जो असें घर में ही ठा कर पीजे गुड़ आ गुड़ की चाय पीने घुर्ज बुसरी आई जबरदस्त असि मिठी खास तौर पर रात जो जो अस तकरीबन असा सिंधन तो रात जो ही खाई वी कोई मूँ जो नाश्ते में भी खाएन था पर ही जो अस कुदरती तरफों अल्लाह सही मिलने की नेमतू हैं जी असा पा बजाए जो बाहर फास्ट फूड खाण जे या कुछ अड़ा प्रोडक्ट खाण जे तो घर ही ठहल अस शे खाऊँ हर शे या पॉजिटिव वे से खी कर सोचो तो बबा आ कुछ वरी इंसान चुना तो ही शे जो मुझे लाइ सूटेबल ना लेकिन तुम ट्राई कद तो खबर पवे। अच्छा नुमान, आपने कभी ये गुड़ खाया जो गुड़ का भी मैंने भी बोल रही थी गुड़ जिसका शगन किस तरह खाया चाय में या ऐसे रोटी में? रोटी के साथ खाए। अच्छा, वो कैसे वो अलग से? हम तो बिल्कुल उसे बिल्कुल उसको चूरा बना के और रोटी में मिक्स करके खाते हैं। बिल्कुल चूरा बना के उसको रोटी के साथ बना के फिर खाते हैं। वाह वाह जबरदस्त जबरदस्त। अच्छा, ये सारी चीजें देखें, आपका भी करियर स्टार्ट हुआ है बिल्कुल, आपने अपना ये आपका व्यू क्या है, आपका मोटिव क्या है, क्या करना चाहते हैं? मोटिव ये है क्या कहते हैं कंप्यूटर साइंस फील्ड को रखते हुए पाकिस्तान के जो मसाइल आ रहे हैं उनको हल किया जाए, बिलखसूस सिंध के मसाइल को हल किया जाए। मसलन कौन से आपकी नज़र में सबसे बड़ा इशू? सबसे बड़ा इशू सिंध का ये है कि सिंध के अंदर मीरपुर खास शहर है, इसके अंदर एक यूनिवर्सिटी नहीं है।
हालांकि देखा जाए एक सिटी है नवाबशाह मीरपुर खास की जितनी है, लेकिन वहाँ पे एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी हैगी। तो इसके लिए कुछ लोग हैं जो काम कर रहे हैं, जिनके साथ हम भी काम कर रहे हैं कि मीरपुर खास के अंदर यूनिवर्सिटी एक बनाई जाए जिसमें तलबा और तालबा तालीम हासिल कर सकें। क्योंकि कुछ सूरत हाल ऐसी होती है, कुछ तलबात ऐसे होते हैं जो आउट ऑफ सिटी नहीं जा सकते सही और सही अपनी तालीम को कंटिन्यू नहीं रख पाते, फिर वो वहीं पर डिसर्ट होकर डिसअपॉइंट हो जाते हैं। तो उनके लिए एक इकदाम उठाया जा रहा है कि यूनिवर्सिटी बनाई जाए मीरपुर खास में एक। सही। अच्छा मोस्टली यूनिवर्सिटी किस सब्जेक्ट पे बेसिस हो, ओवरऑल या कुछ पर्टिकुलर? ओवरऑल होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जब यूनिवर्सिटी का कैंपस है इसके अंदर कुछ डिपार्टमेंट है टेक्निकल, उससे ज़्यादा नहीं है। सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग होना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग होना चाहिए, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग यहाँ पे होना चाहिए। सही। नहीं तो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं आर्ट्स एंड कॉमर्स, तो वो भी पढ़ा रहे तो हैं। चले कैंपस है तो इसी में इजाफा होना चाहिए, तो कैंपस के ये भी तो सही है। अंदर इजाफा अगर हो जाता है तो जाहिर सी बात है वो सिंध यूनिवर्सिटी का कैंपस कहलाएगा, मीरपुर खास की अपनी यूनिवर्सिटी नहीं कहलाएगी। आप इंडिविजुअली एक अपनी इंडिविजुअली मीरपुर खास की होनी चाहिए यूनिवर्सिटी, सही, वो कंसर्ट तो फिर भी सिंध यूनिवर्सिटी से तो होगी ना, अपनी होनी चाहिए मीरपुर खास। जिस वो तरह चले नवाब आप शाह के अपना अंदर, पूरा वो सब कुछ भी जिस सही। तरह नवाब शाह के अंदर कायदे आम यूनिवर्सिटी है माशाल्लाह, सही उसका एक बहुत बड़ा नाम है, इसी तरह यूनिवर्सिटी होनी चाहिए जिससे एक मीरपुर खास का भी नाम बने आगे। सही सही माशाल्लाह मीरपुर खास का इतना अच्छा नाम है, हर चीज़ से हर लिहाज से इतना हिस्ट्रिकल ये सिटी है, खास होता हैंडीक्राफ्ट के हवाले से तो बहुत कुछ ज़्यादा करीब है। चले आपकी ये भी ख्वाहिश और ये हिम्मत चाहिए, आप ही नौजवान जो कुछ करेंगे तो बन सकता है, तो मतलब आपका मोटिव ये है चीज़। सही। बिल्कुल। अच्छा इसके अलावा ये तो फील्ड बहुत वसी है, बहुत बड़ी है, तो आप कौन सा पर्टिकुलर एक इसका सब्जेक्ट लेके, जावा लेंगे, एंड्रॉयड लेंगे, एंड्रॉयड में कौन सा लिनक्स लेंगे, क्या किस चीज़ पे? इसके अंदर हम एंड्रॉयड लेंगे क्योंकि ज़्यादातर लोग अब ये चाह रहे हैं कि उनका काम आसान से आसान होता जाए, क्योंकि हर मोबाइल की एक एप्लीकेशन होती है, हर पर्सन उसको इजीली हैंडल कर सकता है। तो इसलिए हमारी कोशिश ये है कि सब प्लेटफॉर्म जब हम चूज़ करेंगे तो वो एंड्रॉयड करेंगे। ना वसी है, इसमें भी बहुत सारे बहुत ऑप्शंस हैं, सारे बहुत ऑप्शंस सारे हैं उसके फील्ड्स हैं। अंदर। अच्छा मोस्टली जो है कंप्यूटर साइंस वालों से पूछा जाता था भाई आप, अच्छा कभी ऐसा हुआ है कि ये कोई पड़ोस अड़ोस से कोई कंप्यूटर ला के दे दिया कि भाई ये बना दो, कोई मोबाइल दे दिया ये बना दो, ऐसा हुआ है? मोस्टली मेरे फ्रेंड्स ऐसे हैं, कंप्यूटर की विंडो इंस्टॉल करनी होती है, कोई सॉफ्टवेयर रजिस्टर लेना होता है, वो कॉल करते हैं यार सॉफ्टवेयर चाहिए, मैं कहता हूँ मोस्ट वेलकम आ जाओ। मेरे साथ बहुत होता था ये सब चीज़ें, तो सबको अच्छा फिर बंदा परेशान भी हो जाता है जब पेपर्स भी साथ में हो, फिर इस तरह की फिर आपने कैसे फेस किया इस चीज़ को? फिर उसको इस तरह से फेस करते हैं, कुछ फ्रेंड जो क्लोज फ्रेंड होते हैं उनसे तो हम एक्सक्यूज़ कर लेते हैं, वो समझ जाते हैं हमारी बात को कि पेपर हो रहे हैं। फिर कुछ ऐसे होते हैं अपना थोड़ा सा 10-15 मिनट या आधे घंटे टाइम निकाल के उनकी प्रॉब्लम को हम रिजॉल्व करते हैं। सही सर, मतलब करनी भी चाहिए इस तरह बिल्कुल। की। अच्छा हैकिंग के हवाले से कितने एक्सपर्ट? इस फील्ड की तरफ नहीं देखा फिलहाल अभी। अच्छा फिलहाल नहीं देखा, इरादा है? इरादा है क्योंकि इथिकल हैकिंग, पहली बात ये लोग समझते हैं इलीगल है, ये इलीगल नहीं है। क्यों इलीगल नहीं है, ये इतना बड़ा जुर्म है किसी की प्राइवेसी को आप हैक करना? नहीं, इसका वर्क करना इलीगल है, ठीक है, आपने सीखी है अपनी पर्पस के लिए, गवर्नमेंट को फायदा पहुंचाने के लिए, अगर आप उसका मिसयूज करते हैं, क्योंकि हर चीज के एडवांटेजेस के साथ कुछ डिसएडवांटेजेस होते हैं। ऐसी चीज आपके हाथ आ जाए तो आप उसका मिसयूज नहीं करोगे, आप किसी के घर में घुसोगे तो वहाँ पे जाहिर सी बात है एक घर में घुसना ही सबसे बड़े जुर्म है, फिर वहाँ की जो चीजें होंगी तो यकीनन वो इंसान फिर उस पर यूज करना तो चाहेगा ना। वो तो फिर इंसान की अपनी साइकोलॉजी के ऊपर डिपेंड करता है कि उसका माइंड किस तरह से वर्क कर रहा है। सही। अगर तो उसका मतलब अच्छा पहला जो आपको ऑप्शन मिलेगा तो आप क्या हैक करोगे, कौन से प्लेटफॉर्म पे जाओगे? पहला प्लेटफॉर्म जो हमारे मुल्क को, हमारे सिंध को नुकसान पहुंचा रहा है, सबसे पहले हम उसको बंद करेंगे। अच्छा मसलन कौन सा? मसलन जैसे एक छोटी सी एप्लीकेशन का, मैं बुराई तो नहीं कर रहा, नाम लेना चाहूंगा टिकटॉक का। अच्छा इसने हमारे यूथ को बहुत ज्यादा बिगाड़ के रख दिया है, पढ़ाई से इनका ध्यान हट चुका है सिर्फ इसी की वजह से, यूथ से। इसके अंदर यूथ कंपटीशन में आ गया है, अगर एक ने कोई अच्छी वीडियो बनाई है तो मैं उससे ज्यादा अच्छी बनाऊँ। अब जाहिर सी बात है वीडियो एक बार में अच्छी नहीं बनती, वो 10 बार ट्राई करते हैं, उनका टाइम जाया होता है। मतलब आप ये सोचें कि बिल्कुल यूजलेस और टाइम वेस्टेड है ये? बिल्कुल है, उसी वजह से आप इसको हैक करना चाहोगे, ये जिसकी कंपनी है उसको तो अभी मैसेज नहीं हैक करना नहीं चाहेंगे, कोशिश होगी कि पाकिस्तान में एटलीस्ट इसको बंद किया जाए ताकि अच्छा। पाकिस्तान का यूथ आगे बढ़े। इस तरह की तो फिर कोई और खुल ओपन हो जाएगी फिर उनके ऊपर है। अच्छा आपको अगर कोई एप्लीकेशन बनाने का मौका मिले तो कौन सी बनाओगे? अगर मुझे एप्लीकेशन बनाने का मौका मिलता है तो मैं एजुकेशन के ऊपर बनाऊंगा। मसलन किस तरह का फायदा स्टूडेंट उठा सकते हैं या दूसरे लोग? मोस्टली जो मेरा फोकस है कि अगर मैं ऐसी एप्लीकेशन बनाऊं जो हमारे ब्लाइंड स्टूडेंट्स के लिए काम आए। ब्लाइंड स्टूडेंट जो नाबीन है? सही। जी हाँ, क्योंकि ब्लाइंड स्टूडेंट के एक तो टीचर्स बहुत कम है, फिर उनको समझाना बहुत मुश्किल है, उनके लिए हम बनाना चाहते हैं, क्योंकि ब्लाइंड स्टूडेंट है वो भी एक तरह का यूथ है, क्योंकि जब अल्लाह किसी से एक ताकत छीनता है तो दूसरी बिल्कुल देता है,
उनके अंदर समझने की सलाहियत बहुत अच्छी होती है, तो क्यों ना हम एक ऐसी एप्लीकेशन बनाई जाए जो उनको पढ़ने में लिखने में मदद करे, उनको आगे लेकर आए। सही, ब्लाइंड पर्सन के लिए बहुत अच्छी। अच्छा, वैसे भी आजकल तो टूल्स होता है ब्लाइंड हैंड हैंड के हैंडीकैप के यूज़ करने के लिए, वो वाइब्रेटर है वो एक, जिनको आसानी होती है मोबाइल वगैरह यूज़ करने में, तो ये भी एक अच्छी कोशिश है। अच्छा, फिर इसका बेसिक आप किस उस पे से लेंगे, किस कौन सी एप्लीकेशन लैंग्वेज आपको चूज़ करेंगे? इसके लिए मैं चूज़ करूँगा एंड्रॉयड लैंग्वेज। एंड्रॉयड लैंग्वेज, बिल्कुल, जो आसानी से हर स्मार्टफोन्स में, हर स्मार्टफोन से हो जाती है। ज़बरदस्त। अच्छा, आपकी नज़र में इस वक्त कौन सी टेक्नोलॉजी, कौन सा माइक्रोसॉफ्ट जो आगे जा रहा है प्रोग्रामिंग के हवाले से और माइक्रोसॉफ्ट के हवाले से? मैं भी आ रही हूँ। अगर माइक्रोसॉफ्ट के हवाले से देखा जाए तो .NET प्लेटफॉर्म बहुत ज़्यादा तेज़ी से ग्रो कर रहा है। .NET ये पूरा फ्रेमवर्क होता है, इसके अंदर अब मोबाइल एप्लीकेशंस भी बन रही हैं, वेब एप्लीकेशंस भी और विंडोज़ एप्लीकेशन भी इसके अंदर बन रही हैं। सही। अगर वैसे फ्यूचर ट्रेंड देखा जाए वो एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पाइथन उसका हैगा, क्योंकि आगे सारा काम हमारे पास आता है मशीन लर्निंग का। क्योंकि अब कॉन्सेप्ट ये है कि जहाँ 10 लोग काम कर रहे हैं वहाँ पे एक कंप्यूटर हम रख दें वो काम कर रहे हैं, तो ये मशीन लर्निंग है, ये रोबोटिक्स फील्ड की तरफ चला जाता है। सही। सोफिया का पता है? सोफिया रोबोट्स का पता है, ये वही रोबोट है जिसको सऊदी अरब ने सिटीजनशिप दे दी है। सिटीजनशिप दी है, बिल्कुल। जिस पे इशू आ रहा है कि ये मुस्लिम है कि नॉन मुस्लिम। बिल्कुल। तो आप क्या कहेंगे इस पर? देखिए, इसके ऊपर पहले मजहब को तो बीच में नहीं लाते। नहीं नहीं, वो तो हम नहीं लाते। हाँ, तो अगर वो लोगों के मसले हल कर रही है, इंसानी खिदमत अदा कर रही है, फिर तो बहुत अच्छा है। लेकिन वही बात है, एक रोबोट है उसके ऊपर हम ट्रस्ट नहीं कर सकते। सही। आप मतलब ये कह रहे हैं वो मशीन है, बाकी मशीन पे कोई वो ट्रस्ट नहीं किया जाता मशीन पे, क्योंकि वो एक प्रोग्रामेबल मशीन है, आज मेरी है कल किसी और की हो सकती है अगर उसने उसको प्रोग्राम कर दिया तो। हाँ, ये लॉजिक है, ये लॉजिक है आपके, जबरदस्त। ये एक चिप चली जाती है, वो कंसर्ट हो जाए तो फिर आज मेरी जो भी डेटा वहाँ का हो फिर वहाँ का हो जाता है। बिल्कुल। अच्छा, ऐसा कोई सोफिया को बनाने का तरीका, मतलब ऐसा कोई इन्वेंशन करने का है इन फ्यूचर? इंशाल्लाह स्टडी कंटिन्यू है। ख्वाहिश है, मतलब ख्वाहिश है। जबरदस्त। अच्छा, ये इन चीज़ों को कैसे देखते हो आप, इन रोबोटिक को जो इंसानी मुजस्में बन रही हैं? इनको इस तरह से देखते हैं, अगर हम एक रोबोट देखते हैं, एक नॉर्मल पर्सन देखेगा वो तो यही समझता है, किसी को दिखाए बोलता है ये मैजिक है, लेकिन हमारा देखने का तरीका ये होता है इसके पीछे लॉजिक क्या है, प्रोग्रामिंग क्या है इसके पीछे यूज़ हो रही है, अगर ये एक चीज बनी है तो हम इसको कैसे बना सकते हैं, ये हमारा व्यू होता है देखने का एज कंप्यूटर साइंटिस्ट। जबरदस्त जबरदस्त, बहुत अच्छी नॉलेज के हवाले से आपको भी है। मजीद और भी ज्यादा बातें होंगी, लेकिन एक वक्त है शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक का। नाज़रीन, ये वक्त शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक जो एनी प्रोग्राम सा ताबन के सुहाण चाहे जे नंबर स्टन के जोड़े दी जे को ता लखनी या 1 लाख रुपए कैश इनामत कारण न वंजो सगत रहजो। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम सतावन के सुरहान चाहे जे नंबर सन के जोड़ दी जो तुम खड़ी है 1 लाख रुपये कैश इनामत, तो रोजाना तुम 1 लाख रुपये कैश इनामत खटी सो तो जल्दी कदा वेझो कि दुकान से सुरहान चाहे वा 1 लाख रुपये जहाँ कतार थी कॉल मौजूद है, कॉल वे। हलो, सलाम जी, केर किथा का पैं तारुफ़ कराइंदा? भले कार सुबह महरान प्रोग्राम में कि पे गुजरे सुबह ए मौसम कि बिल्कुल मौसम सही है सी जो आज बैठे हो बिल्कुल सर्दी है जबरदस्त की लगो पियो माशाल्लाह माशाल्लाह पियो हिन कोई नहीं में पो चाय केड़ी पीती गुड़ जी चाय जी आ से गुड़ चाय पींदा हूं खास कर मना ने सियारे सदा सा गोठ मना रहंदा हूं मना गावन गोठ होते रहंदा हूं सही सही दबा दबा कुछ चमन चाय बाड़ी लागो जबल लागो तमाम मजो लगो पियो जबल मता ये बादल छाया था रात नी वठो बरसा जबरदस्त वठो वाह वाह असा दोस्त गद नेला इन द 12 दोस्त ना सी टीवी में वा जो बुरगो एंजॉय द कई उमीर उमीर ठीक है थैंक यू सो मच, वेरी वेरी मेहरबानी, सबन के सलाम दफो आए खास तौर प्रोग्राम में ता शामिल थे मुके लई खुशी थी, थैंक यू सो मच, उम्मीद है ती शामिल थिंदा रंदा। अच्छा, देखें कि आपने एक रोबोटिक की एक मिसाल दी, जैसे आपने ये कहा कि ट्रस्ट नहीं किया जाए, आपने एथिक्स में पढ़ा कि मशीन जो है, लेकिन एक चीज़ में ये भी इंक्लूड करती जाऊंगी जो मैं पाए व्यूवर्स के भी बुधाई नहीं हला, तो मशीन से अगर कोई भी एक्सीडेंट थे तो या कोई भी अड़ो हादसों थे तो के रोबोट सा तो वो लीगली तौर से वो असान कोई क्लेम ना कर सकूँ, जो अनुमान है कि इनके वजाहत में बुधाई, लेकिन कॉल आ कॉल वरता से। हेलो, सलाम। वालेकुम अस्सलाम, अदी केड़ा हाल, खुश आयो? ठीक ठाक? बिल्कुल ठीक ठाक। मुझे भाई तारुफ कराइंदा केर किथा का? अदी अरशद मेमन नवाब शाह का।
अमा के भले कार सुबह मेरा प्रोग्राम में ता कल भी शामिल थे असा प्रोग्राम में मखे लई खुशी थी बिल्कुल जी जी छा चवन चाहिंदा नवा शाह जी मौसम बुधायो मखे अदो बैठो हो ना जी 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 मां थोड़ो उन जे बारे में गालाइंदम जी जी अदो चाहे तो नवा शाह में जे यूनिवर्सिटी आए मीरपुर खास में भी होन गुरजे जी कोई होन गुरजे इन में का भी माना राय न रख जेता के न होन गुरजे यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी ठहण लाइ कुछ क्राइटेरिया हूंदा आहिनि उन शहर जी यूनिवर्सिटी ठहण लाइ कुझु क्राइटेरिया हूंदा आहिनि ॾिसणो पवंदो आहे डिस्टेंस केतिरी यूनिवर्सिटी जा केतिरो आहे उते ज़रूरत आहे न आहे उन हिसाब सां यूनिवर्सिटी जेको आहे सो एस्टेब्लिश थी वियूं आहिनि सो मे बी इहा अदा जे ज़हन में ॻाल्हि हुजे अलाए न हुजे सो सुठी ॻाल्हि आहे जेकॾहिं यूनिवर्सिटी ठही थी वञे त इहो असां लाइ त वधीक बहितरु आहे ऐं ॿी ॻाल्हि जेकी तव्हां फेमस जी ॻाल्हि कई हर जेको आहे शहर खे हिन जे नाले सां सुञातो वेंदो आहे जीअं अदा चयो त नवाब शाह क़ाइदा यूनिवर्सिटी सुञातो वञे मीरपुर ख़ासि जो अंब केॾो मशहूरु आहे बिल्कुलु इहो त पूरी पूरी दुनिया में सुञातो थो वञे हे त नवाब शाह चलो तव्हां चओ था पैटनाम यूनिवर्सिटी करे सुञातो थो वञे पर इहा ॻाल्हि न आहे एक्चुअली अंब ॾिसो हुननि जी केॾी फेमस शइ आहे पूरी दुनिया में सुञातो थो वञे बिल्कुलु हिन खां वधीक ॿियो मीरपुर ख़ासि जो नालो ॿियो केरु रोशन कंदो बस अंबनि सां गॾु एजुकेशन बि हुजे सिंध सॼी माना एजुकेशन मां त चवां थी चपे चपे त यूनिवर्सिटीज़ हुजनि ऐं कॉलेज ऐं इंस्टिट्यूट हुजनि हर शइ गवर्नमेंट पंहिंजे नज़र में रखंदी आहे त कहिड़े हिसाब सां यूनिवर्सिटी खोलजे ऐं उते उनजी क्राइटेरिया छा हुजे हर शइ ॼाण जीअं कैंपस उते खुलियल आहिनि तव्हांजी एजुकेशन छा आहे तव्हांजो प्रोफेशन छा आहे मां पाण जेको आहे सो बी ऐं होल्डर आहियां क़ाइदे आम जो माशाल्लाह माशाल्लाह तॾहिं क़ाइदे आम जी ॻाल्हि ॿुधी तव्हां थोरो सी मेहरान जो बि हुते खुली वेंदो कैंपस जॾहिं कैंपस जिथे बि खुली था वञनि त हुते ऑटोमेटिक जेको आहे आहिस्ते सही मूं बि इहा ई ॻाल्हि कई हिननि खे त कुझु मज़ीद इज़ाफ़ो कयो वञे अच्छा नवाब शाह में बरसाति केतिरी पई कीअं हुयो मौसम अदी नवाब शाह में बरसाति कल्ह खां शुरू थी अलहमदुल्ला सुबुह जो हींअर कान्हे का हींअर हल्की हल्की उस निकितल आहे बाक़ी सी तमामु सुठो आहे हवा तमामु ज़बरदस्त हले थी ज़बरदस्त या थधि वठजी वई आहे मौसम पाण खे तव्हांखे कहिड़ो वणंदो आहे थधि वणंदी आहे या गर्मी हुजे न न थधि त तव्हांखे ख़बर आहे थधि माशाला तमामु सुठी हूंदी आहे हर मौसम खां भली आहे थधि अच्छा सियारे जा पोइ खाधा पीओड़ा खाईंदा आहियो या अवॉइड कंदा आहियो कॉफ़ी हुई घर में जेको आहे सो सूप वग़ैरह ठाहींदा आहियूं especially maa ta to soup tamam zabardast khainda oh zabardast zabardast you sutho ta ta fruit khao ta mausami fruit hai yo jeko soup jo zabardast mausam ya narangi wagera hai ue jeke so hier mausam me chuan sun char allah se mausam mila na sange to har mausam jo jeko fruit enjoy karan gurje bilkul zabardast chalo program la cha chavan chahindo program mashallah sutho pyo ne ta roz na na topic khani ra jo tamam sutho hai meherbani शामिल था थियनि पंहिंजो व्यूज़ ऐं पंहिंजो मोटिव जेको असांजे प्रोग्राम में शामिल थी करे सॼी सभिनि खे ॿुधाइनि था मूंखे सभ खां वधीक ख़ुशी इन ॻाल्हि में थींदी आहे त तव्हांजी कंहिं शइ खे पॉइंट खे नोट करे ऐं तव्हां वधीक जेको आहे मज़ीद हुन ते डिस्कशन कंदव थैंक यू सो मच ऐं उमेदु आहे तव्हां ईअं असांजे प्रोग्राम में शामिल थींदा रहंदव थैंक यू सो मच जी चले क्या कहेंगे पहले इन कॉलर के हवाले से इन्होंने बात करी यूनिवर्सिटी के हवाले से तो मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे बताता चलूँ कि अगर मीरपुर खास में सिंध यूनिवर्सिटी का कैंपस है हम उसको प्रॉपर यूनिवर्सिटी नहीं कह सकते अब हमारे साथ भी कुछ प्रॉब्लम्स इस तरीके की हमें फेस करनी पड़ती है कि अगर माइनस से भी प्रॉब्लम होती है हमें जामशोर जाना पड़ता है जब एक दफ़ा हम जामशोर जाते हैं तो वो एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है वहाँ की अपनी प्रॉब्लम्स होती हैं वहाँ अगर हम सुबह अपना कोई मसला लेके जाते हैं तो आप यकीन नहीं करेंगे हमें रात में घर आना पड़ता है कभी तो मसले सॉल्व हो जाते हैं कभी मसले सॉल्व नहीं भी होते मसलन सबसे ज्यादा मसला क्या चालान पेड करना या कार्ड्स लेना इश्यूज करना नहीं ये नहीं जैसे रिसेंटली एक प्रॉब्लम फेस किया था हमारे साथ के स्टूडेंट ने उसका एक NIC नंबर का प्रॉब्लम हो गया था अब वो वहाँ गया एप्लीकेशन लेके तो कुछ डॉक्यूमेंट मिस थे खैर ये उसकी गलती थी वो फिर आया फिर गया तो वहाँ पे उनका स्टाफ जा चुका था इस वजह से काफी प्रॉब्लम उनको फेस करनी पड़ी मतलब आप ये दूसरे अल्फाजों में ये कहना चाहते हो कि जो ही डॉक्यूमेंटेशंस का जो प्रोसीजर है वो वहाँ पे भी होना चाहिए जो आपको यहाँ ट्रेवल करके आना नहीं चाहिए बिल्कुल ऐसा ही है
डिपार्टमेंट्स की चेंजिंग हो, सब्जेक्ट्स की चेंजिंग हो, या एनआईसी का कोई इशू और हो या दूसरी बात का। यहाँ पे जो डिपार्टमेंट है वो लिमिटेड हैंगे बस। हम मेन कैंपस में अगर देखा जाए तो टोटल 65 डिपार्टमेंट्स हैं। सही। अब यहाँ पे पूरे 65 नहीं आ सकते। हम ये नहीं कहते कि मीरपुर खास में यूनिवर्सिटी बने तो वही 65 डिपार्टमेंट यहाँ पे हों। यहाँ पे एटलीस्ट वो डिपार्टमेंट आए जिसके अंदर स्टूडेंट्स का इंटरेस्ट है। मसलन ज्यादातर आपको क्या लगता है, आप भी टीचर हो, क्या लगता है स्टूडेंट्स को देख के कौन सा डिपार्टमेंट मतलब चाहिए? ज्यादातर आपका आजकल का जो यूथ है वो टेक्निकल डिपार्टमेंट की तरफ मूव होता है ज्यादा। और अगर कैंपस में देखा जाए तो टेक्निकल डिपार्टमेंट एक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है और एक कंप्यूटर साइंस है, कंप्यूटर साइंस। ये प्रॉब्लम। इसके अलावा जब एंट्री टेस्ट होते हैं तो जाहिर सी बात है पूरे सिंध से लोग आते हैं हैदराबाद में। अब वहाँ पे किसी का मेरिट लो होता है, किसी का कम होता है, ये प्रॉब्लम भी होती है। फिर उनको अपनी पसंद का डिपार्टमेंट नहीं मिल सकता तो हमारा जो यूथ है वो डिसर्ट हो जाता है। अगर मीरपुर खास में अपनी एक यूनिवर्सिटी होगी तो जाहिर सी बात है फर्स्ट मेरिट ऑन सिटी होता है सही। पहली बात, तो उनको अपनी मर्जी का डिपार्टमेंट मिल सकेगा, अपनी स्टडी कंटिन्यू करेंगे। एक स्टूडेंट जब भी अपनी फील्ड के अंदर पढ़ता है तो उसको शौक भी होता है, फिर उसका कुछ करने का जज्बा भी जागता है। सही सही। अगर दूसरा डिपार्टमेंट मिल जाए तो बस फिर वो फिर उसको पास करने ही करता है, बस मुझे डिग्री मिले। अगर उसका पसंद का उसको डिपार्टमेंट मिलता है, वो शौक से पढ़ता है, उसके अंदर कुछ करके दिखाता है लाजमी। सही सही। जैसे आपका अपना पसंदीदा ही है, मिल बिल्कुल गया, जबरदस्त। तो आपको आगे जाने का भी है इसमें। बिल्कुल। अच्छा, आपने एक स्टार्टिंग बहुत अच्छी बताई कि आपने ये एक फाइनल ईयर का प्रोजेक्ट आपने ये बनाया। आपको लगता है कि ये ज्यादा आगे जा सकता है? बिल्कुल ज्यादा आगे जा सकता है, क्योंकि इसके अंदर हमने ये रखा है जब एक व्हीकल क्रॉस कर रही है टूल प्लाजा, उसका पासिंग टाइम भी हमारे पास आता है। उससे ये होता है अगर अगर खुदा ना खास्ता एक्सीडेंट हो जाता है व्हीकल का, कोई भी नहीं बच पाता, तो एटलीस्ट हमें ये आइडेंटिफाई हो जाता है इस व्हीकल का मालिक कौन था, उसके एनआईसी नंबर हम रजिस्टर्ड करते हैं। अगर व्हीकल कहीं आगे जाके स्टॉलिन हो जाती है तो भी चोरी हो हमें ये जाती पता है। चल सकता है कि कितनी रेंज पे जाके वो स्टॉलिन हुई थी, सही, कितनी रेंज में जाके तो चोरी हुई इसको हम थी। एज सही सिक्योरिटी पर्पज भी यूज कर सकते हैं। सही। अच्छा, ज्यादातर ये चीजें जरूर होनी चाहिए सिक्योरिटी पर्पस के हवाले बिल्कुल से, ना। जो भी इन्वेंशन हो रहे हैं टेक्नोलॉजी में, तो ये सारी चीजें इसमें इंक्लूड होनी चाहिए। अच्छा, हम ज्यादातर पॉजिटिव वे के तरफ ही जाएंगे इस सारी टेक्नोलॉजी को लेकर। अच्छा, ये इतनी वसी हम हर चीज को इवन के होम मेड में आप देख रहे हैं कितने इन्वेंशन हुए हैं, किचन से लेकर कार पार्किंग तक, कार पार्किंग से बिल्कुल लेकर जनरल स्टोर्स तक, इसमें इन्वेंशन है। सबसे ज्यादा चीज आज अब तक आपको कौन सा इन्वेंशन अच्छा लगा? अब तक सबसे अच्छा इन्वेंशन जो मुझे लगा है एक रिसेंटली, एक तो ये मेरा खुद का प्रोजेक्ट हैगा। हाँ, सबसे सबसे पहले मेरा खुद पहले का प्रोजेक्ट, क्योंकि जब हमने प्रोजेक्ट सिलेक्ट किया था तो हमने ये देखा था ये प्रॉब्लम्स क्या है हमारी सोसाइटी में, उसको देखते हुए हमने ये प्रोजेक्ट बनाया था। उसके बाद कुछ और बहुत सारे इन्वेंशंस होते जा रहे हैं, मैं किसका नाम लूँ यहाँ पे। नहीं, कोई एक चीज जो अच्छी लगती है नाम ले सकते हैं, पता चले हमारे व्यूवर्स एक को भी। चीज़, एक होम ऑटोमेशन सिस्टम बनाया गया था खासकर उन लोगों के लिए जो माजूर होते हैं, चल नहीं सकते, तो हमने एक ब्लूटूथ के जरिए पूरे होम की लाइट्स को कंट्रोल कर रहे थे, हम टीवी वगैरह ऑन कर रहे थे। एक ये बहुत अच्छा था, अगर हमारे डोर पे कोई आता है तो उसको एक कैमरा लगा हुआ होगा, वो ऑटोमेटिक आइडेंटिफाई करके डोर को अनलॉक कर देगा। सही। ये इन्वेंशन भी बहुत अच्छी थी कि अगर घर पे हमारे कोई बूढ़े रहते हैं जो चल नहीं सकते, तो मोस्टली ऐसे गेस्ट आते हैं जो उनको जाना पड़ता है, कोई गेट नहीं खुलता, अगर उनका रिकॉर्ड उसके अंदर होगा मैच करके गेट ओपन हो सकता है। सही, मतलब ऑलरेडी डेटा मेंशन कर दिया ऑलरेडी गया, ये डेटा दूध मेंशन वाला है। है, ये अखबार वाला है, बिल्कुल ये मासी है और ये अंकल है, ये चाचा है, बिल्कुल सब ऐसे। कुछ। सही, जबरदस्त, ये भी अच्छी है। इस तरह की और भी काफी सारे इन्वेंशन हुए हैं। काफी इन्वेंशन है इस वजह से। एक और एक, जैसे हमारी अक्सर प्रॉब्लम ये होती है सर्दियों के अंदर गैस लीक हो जाती है, सही, फैंस वगैरह बंद होते हैं तो काफी इसमें डेथ्स होती हैं, तो कुछ ऐसे सेंसर्स भी हैं जो गैस को डिटेक्ट करते हैं और अलार्म बजा देते हैं, सही इससे बर वक्त हम काबू पा सकते हैं। सही, जैसे फायर ब्रिगेड्स वाले सेंसर फायर होते हैं ब्रिगेड्स वाले सेंसर्स होते हैं, उस बिल्कुल इसी तरह। तरह से। ये भी एक अच्छी सोच है। अच्छा, ये फील्ड कितनी वैसे हम मतलब एक चीज को, ये जो कंप्यूटर साइंस का स्टूडेंट होता है तो उसे देखते हैं तो भाई इसमें से भी कोई इन्वेंशन होना चाहिए। अब ये टिश्यू बॉक्स है, इसमें से खुद ब खुद टिश्यू मिल जाए हमें ऐसे भी चीज होती है। होती है बिल्कुल। बिल्कुल। अच्छा, आपके बाहर जो दूसरी ब्रेन कंट्रोलर जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जो बनाई गई थी, उस पर थोड़ी है नॉलेज? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे है नॉलेज, कितना बहुत क्या उसमें ज्यादा कुछ? मतलब लिटिल बिट कॉन्सेप्ट्स हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है, कि मशीन को हम इतनी इंटेलिजेंस दे दें कि वो वर्क कर सके एज लाइक ह्यूमंस। तो इसके अंदर काफ़ी इन्वेंशंस हो चुकी हैं, जैसे एक सेंसर है वाटर लेवल सेंसर, जब हमारी टंकी भरेगी तो मोटर खुद ही बंद हो जाए, ये भी एक अच्छी एग्जाम्पल है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की। कुछ ऐसे रोबोट्स हैं जो खुद ही काम करते हैं होम्स के, जैसे
ये सारी फील्ड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में आती है। सही, जबरदस्त जबरदस्त, वाकई ये अच्छी तरह से है। मैं एक ब्रेक लूँ, ब्रेक के बाद कंटिन्यू ओके करेंगे नाजरीन। ये वक्त शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक जो है, यानी प्रोग्राम 57 के असर हार्ट से टेक्नो वरिष्ठ के जोड़ी थी जिसे हर पैक में कैश नाम मौजूद है। कारण नमन जो उससे गट रहे जो